हेलो 42, अभिवादन आपका एक्जिमर के नए वीडियो में। और आज के इस वीडियो में आप जानेंगे खांसी जुकाम के लक्षण, बचाव व इलाज के अलावा और बहुत कुछ जिससे आप कंट्रोल कर सकते हैं अपने खांसी और जुकाम को। बदलते मौसम में खांसी जुकाम होना आम बात है। अगर 3-4 दिन में जुकाम का इलाज ना किया जाए या जुकाम ठीक न हो तो यह फ्लू बन सकता है। और इसके लक्षणों में सर्दी जुकाम होने पर नाक से पानी आना, लगातार छींके आना, आंख से पानी आना, बदन दर्द, सर या आंखों में भारीपन, गले में खराश के साथ हल्का दर्द। और इसको कंट्रोल कर सकते हैं आप ठंड से बचकर। और खांसी और जुकाम होने पर डॉक्टर की सलाह से दवाई लें। नाक बंद होने पर विक्स या लिप्टस ऑयल डालकर दिन में 2 से 3 बार भाप लें। और एलोपैथिक इलाज में सिट्रजिन या पैरासीटामोल की टैबलेट लें। सिट्रजिन, सेटजाइन, माइजिन, पैरासेट डीटी और पैरासीटामोल में क्रोसिन, कॉलपॉल प्लस, पैरल आदि ब्रांड नेम से ये दवाइयां मार्केट में उपलब्ध हैं। हर 6 घंटे में आप एक टैबलेट ले सकते हैं। और जुकाम के लिए होम्योपैथिक में एकोनाइट 30, एलुमसेटा 30, पलास्टिला 30, बेलेडोना 30। इसके अलावा खांसी के लिए ब्रायोनी एल्बम 30, फॉस्फोरस 30, स्पंजिया 30, र्यूमेक्स 30 नाम की दवाइयों की 5 गोली दिन में 4 बार 2 से 3 बार ले सकते हैं। और आयुर्वेदिक इलाज के तौर पर आप सीतोपलाद चूर्ण 1 चम्मच गुनगुने पानी के साथ सुबह शाम लें। मधुयष्ट चूर्ण 1/4 चम्मच आधे चम्मच शहद के साथ मिलाकर सुबह शाम चाटें। महालक्ष्मी विलास रस की 1 गोली गुनगुने पानी के साथ सुबह और शाम लें। त्रिभुवन कीर्ति रस की 1 गोली गुनगुने पानी के साथ सुबह और शाम ले सकते हैं। कंकासो सिरप 2 चम्मच सिरप को 2 चम्मच पानी में मिलाकर सुबह शाम लें। और बच्चों को आधे चम्मच सिरप और आधा चम्मच पानी मिलाकर दें। और इनमें से कोई एक दवा आप इस्तेमाल कर सकते हैं, पर ध्यान रखें कि इन दवाइयों का उपयोग आप उचित परामर्श के बाद ही करें। और घरेलू इलाज के तौर पर 2 लौंग, 2 कली मिर्च, छोटा टुकड़ा अदरक का, 1 चम्मच चाय पत्ती, 1 चम्मच शक्कर उबालकर काढ़ा बना लें और धीरे धीरे सिप करके पिएं। रात को सोते समय ज्यादा पीना फायदेमंद होता है। दिन में 2 से 3 बार भाप लेनी चाहिए। चावल, दही, आइसक्रीम और कोल्ड ड्रिंक आदि से परहेज करें। कान, गला आदि ढक कर रखें और ठंड से बचकर रहें। और खांसी को कैसे आप दूर कर सकते हैं, इसके बारे में ज्यादा जानकारी के लिए आप हमारा पिछला वीडियो देख सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। धन्यवाद।